ये देखिए दोस्तों, ये न्यू हॉलैंड 3032 ट्रैक्टर है। 35 HP का ये ट्रैक्टर आती है दोस्तों। इसको आज हम लोग बताने वाले हैं कि इसका स्पेंडल कैसे सेट किया जाता है। स्पेंडल में कौन सा बैरिंग उसमें होता है, कौन वाशर होता है, कैसे इसका ऑयल सील सेट करते हैं, आज टोटल हम जानकारी देने वाले हैं अपने चैनल पर। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एक लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए तो हम फटाफट इसको दिखाते हैं कैसे उसको सेट करते हैं। ये हमारा स्पेंडल रहा। देखिए दोस्तों, ये एक उस है चाहे इसको हम लोग भी बोल सकते हैं, ऑयल सील तो बोलते हैं। ये ऐसे रहेगा, इसको खड़ा कर ये देख सकते हैं। यहाँ पर एक टी निकला हुआ है, इसमें एक होल है। ये दोनों को मैच करेंगे, इसको डाल देंगे। चलो फटाफट कट डाल कर दिखाते हैं। तो बूस हम लोग बैठाने जा रहे हैं। इसको सेंटर पर ले लिया है। अब इसको हल्का सा दबाव देकर इसको बैठा लेंगे। देखिए खूब बढ़िया बैठ गया है नीचे। इसके बाद वो बैठेगा ऑयल सील का नीचे आता है सर, उसको बैठाएंगे पुश कर। ये देखिए हमारा सकट बैठ गया है। अब इसको ऑयल सील हम लोग बैठाने वाले हैं। अब हम लोग हब में ग्रीस भर रहा है इसका स्पेंडल हब में बढ़िया से लगा। ये देखिए दोस्त, ये देखिए एक वाशर है। इसमें चाप बेरिंग नहीं होता, एक वाशर यही होता है। इसमें जो कोई कट देख रहे हैं, इसमें भी एक पिन निकला हुआ है। उस पिन की जगह पे इस कट को रखेंगे हम लोग। साफ करके वो लगा लिया है। अब इसका ऑयल सील ठोक रहा है इसमें। ये हमारा ऑयल सील निकल गया है इसमें। बहुत आसानी चला जाएगा अंदर। ये पूरा नया बूसिंग हुआ, इसमें थोड़ा टाइट है लेकिन बहुत बढ़िया इसका बूसिंग हुआ है। देखिए पूरा बढ़िया से बैठ गया। अब हम लोग उस पर इसका ऑयल सील नहीं मिल रहा है ऊपर वाला, जिसको हम अंदर डालेंगे काट कर। पूरा बैठा दिया बढ़िया से। अब इसको हम लोग बस नीचे हाथ आएगा, बहुत पकड़ लो। अब इसको बैठाएंगे, ठोक देंगे। इसको आसानी बैठ जाता है, थोड़ा सा इसको फटक देना पड़ेगा। कितना मैंने टाइट करो इसको ऐसे ही। ये देखिए हमारा स्पेंडल का काम कंप्लीट हुआ। और इसमें का बैरिंग सेट करेंगे। और हब में जो कचरा है इसको हम लोग निकालेंगे। इसके बाद ये सेटिंग करके दिखाएंगे आपको। इसको हब में पूरा बढ़िया से ग्रीस भर देंगे। बैरिंग में अभी भी ग्रीस को भर देंगे। ये देखिए ऐसा छोटा वाला बैरिंग में ग्रीस भर रहा है बढ़िया सा। बढ़िया से इसका ग्रीसिंग कर देंगे। इसका बैरिंग जो है, इसका दोनों बैरिंग में ग्रीस भर लिया है। अब सेट करेंगे। बड़ा बैरिंग लगा उसमें, बड़ा वाला बैरिंग उसमें ठोक लेंगे ऑयल सील के पास। ऑयल सील इसमें पहले से था, इसलिए इसको नहीं निकाला है। वो बढ़िया है।
कितना बढ़िया सा घूम रहा है। इसको ग्रीस भरेंगे उसमें। देखिए इसका ग्रीस भर रहे हैं पूरा से। Dapat dong, dulu dimon double. देखिए अब छोटा बैरिंग इधर से लगा दिए। अब इसका एक वाशर रहेगा, वाशर भी लग गया, इसका नट लग जाएगा। इसको बढ़िया से टाइट कर देंगे, फिट हो जाएगा। 30-32 के रिंग से इसको टाइट कर देंगे बढ़िया से। एक बार इसको नचा कर चेक कर लेंगे। ये चक्का मतलब फ्री चल रहा है, इसको ढक के चेक कर लेंगे। इसको थोड़ा सा ढक नहीं है, ढक रहना भी नहीं चाहिए। चलिए हमारा एक पहिया का काम कंप्लीट हुआ। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिएगा।